अभी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे। वज़ीर रेलवे शेख रशीद इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। हमें लड़ गया ऑयल प्राइस डॉलर की हाइक की वजह से। लोकोमोटिव में आज कैमरे को ट्राई करने के लिए 2 लोकोमोटिव्स में हम ट्राई कर रहे हैं। तमाम टीएलए को आज मैंने रेलवे को कहा कंफर्म करने की फ़ौरन समरी भेजें। और सबसे ज़्यादा मेरे दिल के नज़दीक वाशिंग लाइंस जो हैं, और दोनों वाशिंग लाइन इमीडिएटली मैंने मेमन साहब को, एक सीओ साहब के अंडर, और उसके साथ लाहौर के डीएस को और कराची में कराची डीएस को, कि हम 2 नई वाशिंग लाइंस जो हैं, क्योंकि हमारे पास 136 ट्रेनें हैं, लोग सेफ्टी के साथ सफाई भी मांगते हैं। मुमकिन है इसमें हमें लाहौर के बिल्कुल इस वाशिंग लाइन के साथ या कराची में वाशिंग लाइन के साथ नई वाशिंग लाइन हंगामी बुनियादों पर बनाएं, ताकि एट ए टाइम हमारी 15 ट्रेनें, अगर 5 की यहाँ लाइन है 5 की वहाँ पड़ जाए, तो कम से कम 10 ट्रेनें हमारी रेडी हों, क्योंकि हमारी ट्रेन्स बम्पर टू बम्पर चल रही हैं। और जिन जगहों पर छतों पे सफ़र हो रहा है कोचों की कमी की वजह से, उनको भी हमने फ़ैसला किया है कि हमें अज़ाफ़ी कोचेज़ दें। पहले हम हर रोज़ एक कोच निकाल रहे थे, अब हमने 7 दिन में 10 कोचेज़ निकालने का फ़ैसला किया है। सबसे अहम बात जो हमने की है कि टीएलए मुलाजमीन का मैं सबसे पहले मैं वाशिंग लाइंस की हालत बदलना चाहता हूँ। मैं ख़ुद वाशिंग लाइंस को विज़िट करूँगा, और आज उम्मीद है कि हमारे जी के जो इंजन बड़े इंपोर्ट किए हुए हैं, बड़ी करप्शन लेके और बड़ी हंगामी लूट मार करके, उनमें से नए इंजन 9 लाहौर में उनका सामान वो कह रहे हैं वो कंपनी वाले कि 1 अगस्त तक भेज देंगे। 8 या 10 मैं डेट भूल गया हूँ। और बाकी 20 के 20 इंजन मई से आए हुए अभी ट्रायल में है हमारे पास। सो रेलवे में हमने जो इतना बड़ा एंटरप्रेन्योर, इतना बड़ा वॉल्यूम बढ़ाया है, इसके बावजूद उम्मीद है कल तक इन 20 इंजनों के बारे में भी रेलवे के जो हैं वो फैसला कर देंगे। और रॉयल पाम की सीओ साहब के अंडर, आफ्ताब अकबर साहब के अंडर हमने 5 रुकनी कमेटी बना दी है, हमने टेक ओवर कर लिया है। जल्द अज जल्द उसके कंसल्टेंट का टेंडर चला जाएगा, और 90 दिन के अंदर अगर हम इस प्रोसेस को कामयाब कर सके, दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियों ने इसमें इंटरेस्ट शो किया है, वर्ल्ड फेम की, और इंशाअल्लाह ताला लाहौर को ऐसा तफरी मकाम देंगे रेलवे में कि याद रखेंगे, क्लब देंगे। इसमें जो तादाद बताई जा रही थी कि गॉल्फ क्लब के मेंबर्स की, वो बहुत ही कम निकली है। अगले वीकेंड में आपको दे देंगे 250-300 लोग हैं सिर्फ, और ये 14-14 हज़ार की वहाँ बात कर रहे थे। और जो मेंबरशिप है उनकी, हमने ये कहा कि 25,000 रुपये तक जिनके ड्यूज़ हैं उनको कंटिन्यू कराएं। और अव्वल तो मैं 90 डेज़ में सभी को कंटिन्यू कराने की सोच रखता हूँ, ताकि जो फॉरेन कंपनी या लोकल कंपनी जो भी टेंडर में हिस्सा ले सके, उसके बाद ये फ़ैसला कर सकें। और हफ्ते को मैं 4 बजे वहाँ भी जाता हूँ, ताकि उसकी 90 दिन की क्वालिटी को हम मेंटेन रखें। और 3 से 4 हज़ार, एग्जैक्ट नंबर मुझे याद नहीं है, उसके मेंबर हैं, लेकिन 250-300 सिर्फ गोल्फर्स हैं जो गोल्फ खेलने वाले हैं। उनकी गाड़ियाँ शाड़ियाँ हम ठीक कर रहे हैं जो ख़राब पड़ी हुई थी। 32 गाड़ियाँ उनकी ख़राब पड़ी हुई थी, उनमें से 8 उनके पास चल रही हैं। हम 32 में से कोशिश करेंगे कि एक दूसरे को स्पेयर पार्ट, मैंने एजाज ब्रूरो की ड्यूटी लगाई है कि एक दूसरे को स्पेयर पार्ट जोड़ के कम से कम 10 गाड़ियाँ 32 में से निकालें, ताकि बेहतर अट्रैक्शन पैदा हो। रेलवे की हद तक तो जो मुझे याद पड़ता है यही है। अगर किसी ने रेलवे का सवाल करना है तो मैं हाजिर हूँ। शेख साहब, आप ये बताएं कि आप इमरान खान अमेरिका गए थे, आप ये समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए बेहतरी होगी और पाकिस्तान रेलवे के लिए क्या बेहतरी होगी? देखें, रेलवे के लिए तो हमारे बेहतरी का फ़ैसला जो है ML1 है, वो चीन के साथ कल मीटिंग है, सोमवार के दिन 4:30 बजे प्राइम मिनिस्टर के साथ। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की तारीख़ बदले। अमेरिका का दौरा इमरान खान का तारीख़ी दौरा था, इज़्ज़त और गैरत और बुलंद सोच के साथ दौरा था, और उसके असरात आज ही, अभी मेरा मतलब है इमरान खान की सफ़र की थकावट ख़त्म नहीं होगी कि अमेरिकन सपोर्ट जो है हमारी फाइनेंशियल और
मिलिटरी वो अमेरिका से फ़ैसला हो गया है और इमरान खान ने काबुल में जो तारीख़ी रोल अदा करने का फ़ैसला किया है वो भी तालिबान को दावत दी जाएगी। और सबसे बड़ी बात जिसको सारे मीडिया ने इग्नोर किया है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अमेरिका में जाकर ये कहा है कि ईरान से जंग जो है वो बहुत बड़ी उसकी कीमत होगी और ये ब्लंडर होगा। ये कोई वज़ीर आज़म अमेरिका के मुंह पे जाके नहीं कह सकता जो इमरान, मेरे नज़दीक ये बड़ा इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, किसी मीडिया ने इसको नहीं उठाया कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने ट्रंप के सामने बैठकर ये कहा कि जनाब ये गलती नहीं होनी चाहिए वरना इससे सारे इलाके का, ख़ित्ते का अमन तबाह हो जाएगा और आपको मिसअंडरस्टैंडिंग होगी। इमरान खान की किस्मत अच्छी है कि बरतानिया में भी उसका ज़ाती दोस्त आ गया है। सो पाकिस्तान इज़ मूविंग टूवर्ड्स ए वेरी वेरी पॉजिटिव एटमॉस्फेयर एंड दी ओनली चैलेंज, सिर्फ हमें जो चैलेंज है वो इकॉनमी का है जी। इन्होंने इतना लूटा है, शुक्र है लाहौरियों को भी अकल आ गई है कि ये जलसी की है इन्होंने 25 तारीख को। हजूर वाला इतने नाकाम जलसे जो हैं बर्रे सगीर पाक व हिंद की तारीख में 8 पार्टियों के 10 पार्टियों के कभी नहीं हुए, कभी नहीं हुए। और इन अकल के अंधों को अगर समझ आया तो ये यकीन रखें इन जलसों से इमरान खान नहीं जा रहा। हमें चैलेंज है जी इकॉनमी का, हमें चैलेंज है महंगाई का, हमें चैलेंज है हाई प्राइसेस का। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह मेरे को मंजूर हुआ तो इसको हल करेंगे। और जिस दिन हमने इकॉनमी ठीक कर ली, लोग इनकी तरफ, आप मीडिया ही नहीं देखेंगे, लोग तो देख ही नहीं रहे क्योंकि मीडिया में और कोई ख़बर नहीं है इनके अलावा, इसलिए मीडिया भी मजबूर है इनको देने के लिए। मैंने आपसे वादा किया है कि 24 अगस्त के दरमियान, मेरा 24 अगस्त को साल पूरा होता है, मैं एज ए मिनिस्टर रेलवे कौम के सामने अपने आप को पेश करूंगा। करने की जो है वो पॉइंट सुनने में आ रही है, तो क्या इसमें कितनी हकीकत है? दूसरी बात कि 144 तो पहले भी थी, उस टाइम भी जलसे किए जाते रहे हैं इमरान खान की जानिब से, इस बार उसके नफाज पे इतना जोर क्यों है? अगर ये जलसे हैं तो इनको कर देते। मैं आपसे इत्तफाक करता हूँ, कोई 5 ट्रेनें बंद नहीं हो रही और इन तमाम ट्रेनों को मैं खुद इनको अपग्रेडेशन की तरफ हम जा रहे हैं। अब कोई ट्रेन नहीं चलाएंगे। 136 हो गई हैं, 55 हमारी फ्रेट की ट्रेनें हैं, 136 हमने कर दी हैं 90 से। सो पैसेंजर हमारे पास बहुत है लेकिन हमारे पास कोचेस नहीं है। जब तक कोई नई कोचेस नहीं आ रही, कोई नई ट्रेन नहीं चला रहे जी। सर ट्रेन के मुसाफिर बहुत ज़्यादा परेशान है टाइमिंग की वजह से, के लिहाज से, तो उसके लिए कोई 1 महीने के अंदर हमने इंशाअल्लाह ट्रेन की टाइमिंग को, बारिशों का मैं कह नहीं सकता, हमारा सिग्नल सिस्टम ऐसा है कि बारिशों की वजह से ये स्लो हो जाता है। हमारे 3 एक्सीडेंट हुए हैं जी, एक 25 जिसमें जाँ बाक हुए हैं, दूसरे में 2 ड्राइवर्स हुए हैं, तीसरे में जो है वो 1 पैसेंजर हुआ है। बाकी अब ये जब तक ML1 नहीं आएगा, लोग मोटरसाइकिल को, गधा गाड़ी को रेलवे क्रॉसिंग से गुजार रहे हैं। अब आप देखें, मैंने आपका मशकूर हूँ, आपने स्कूल बंद करने में मेरी मदद की। अब ये मस्जिदों का भी तो कोई करे ना मीडिया, कि मस्जिदें बना दी हैं रेलवे ट्रैक के साथ और टाइम ही नहीं है। क्रिकेट ट्रेन में बम्पर टू बम्पर ट्रेन चल रही है और उसमें बाज़ का जनाजा भी ट्रेन पे आ जाता है। सो अगर एक ट्रेन रुकती है तो पीछे 40 ट्रेनें रुक जाती हैं क्योंकि आगे जनाजा हो रहा है। सो अब ड्राइवर भी जो है बेचारा मजबूर हैं, क्या करें। सो हमने स्कूल्स को बंद किया है, उसमें लोगों ने बड़ा रिएक्शन हमारे ख़िलाफ़ दिया है कि हम देहातों में स्कूल बंद कर रहे हैं। अब ट्रैक पर के साथ तो नहीं घर का वोकेशनल स्कूल खोल लो या बच्चों का किंडरगार्टन खोल लें, ये तो कोई दस्तूर नहीं है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह सुब्हाना ताला को मंजूर हुआ तो मेरी लाहौर के मीडिया, मुअज़्ज़ज़ मीडिया के सामने ये मेरी कमिटमेंट है कि अगले महीने 1 तारीख तक बारिशों के टाइम को निकाल कर 136 ट्रेनों में सिर्फ 6 ट्रेनें लेट होती हैं, उसके हमने 2 रैक बना लिए हैं। क्रेडिट रेलवे के मज़दूरों को और रेलवे के अफसरों को जाता है और 2 रैक और बन गए क्योंकि हम अब उन ब्रांच लाइनों को भी देने लगे हैं जो छत पे चढ़ के सफ़र कर रहे हैं। हमारे पास बड़ी ईद के आगे भी कोई टिकट नहीं है जी, बल्कि आज मैं ये सजेशन दे रहा था कि जो बुकिंग का हमारे ऑफिसर्स हैं उनको किसी और कामों में लगाए। अब है नहीं तो अब आपके सामने अपना गिरबान पेश कर रहा हूँ कि हमारे पास कोई वैकेंसी नहीं है जी।
क्या करूं, माल नहीं है, पैसा नहीं है, डिफ़ॉल्ट ख़त्म किया है इन्होंने, प्रोक्योरमेंट किया है, 50-50 करोड़ रुपए का इंजन खड़ा है और शर्म के मारे डूब मरे, वो शेडों में खड़े हैं और उनका पासवर्ड भी नहीं है इनके पास कि अगर ख़राब हो जाए। अब अमेरिका से आ रहे हैं जी 1 तारीख को, मैं तो जी पे केस करने वाला था, प्राइम मिनिस्टर जा रहे थे, मैंने मुनासिब नहीं समझा, उन्होंने कहा कि आपको ये भेजते हैं पुर्जे जी। जी भाई, ऑफ कोर्स आई एग्री विद यू, इस पे भी देखें। 1 महीने के बाद आपको इंशाल्लाह अल्लाह नजर बद से बचाए। अर्निंग आपकी बहुत बेहतर हो गई है, रेलवे के आदादोशुमार आपसे क्यों नहीं मिलते, क्योंकि रेलवे सिस्टम में कल 8 ट्रेनें चली। देखें मेरी गुजारिश सुने, रेलवे सिस्टम में पिछले 3 दिन से फ्रेट, मैं कोई जाहिल और गंवार किस्म का वजीर नहीं हूँ, पिछले 4 दिन से फ्रेट जो है लोकोमोटिव की शॉर्टेज है, 4 रातों से फ्रेट की नाइट की जो ट्रैवलिंग है वो कम है, मैं आपसे एग्री करता हूँ। मैं ख़ुद जा रहा हूँ मंगल के दिन से सिंध के दौरे पे, और अब मैं आपसे क्या अर्ज़ करूं कि लोकोमोटिव्स जो हैं वो नए जी के हमारे गले पड़ गए हैं, नए इंजन लेने के पैसे नहीं हैं, इनको ही ठीक करना है, ठीक हो जाएगी, आपसे 1 महीने की मोहलत मांगी है। कुछ भी नहीं ना, मैं ऐसे किसी काम में नहीं पड़ना चाहता। 1-1 अरब रुपए की, देखें लाहौर की आप रोज़ तस्वीर लगा रहे हैं, कराची की इंग्लिश पेपर, भाई 2 लाख पैसेंजर आते हैं, जालमों ने ऐसे स्टेशनों पे अरबों रुपया लगाया जिसके कुल पैसेंजर 200 हैं। कितने पैसेंजर हैं उकाड़े के, कितने पैसेंजर हैं रायवंड के, कितने पैसेंजर हैं नारोवाल के, कितने ट्रेनें ही नहीं रुकती अपनी ज़ात के लिए अरबों रुपए के स्टेशन। आज मैंने बड़ी मुश्किल से 5 करोड़ रुपया मिन्नत की है इनकी कि यार 10 करोड़ रुपया नया वॉशिंग लाइन बनाए रेलवे में, और लाहौर पे 1 रुपया नहीं लगाया, कराची पे 1 रुपया नहीं लगाया। कहाँ थे आप लाहौर के साफ़ी उस दिन जब यहाँ 10 साल तक 1 रुपया लाहौर में नहीं लगा, अरबों रुपया लगाया है, और जिसको हम चला ही नहीं सकते इन स्टेशनों को। ऑनेस्ट टू गॉड, ये अरबों रुपए के जो नए स्टेशन बनाए हैं, हमारे पास पैसे ही नहीं है उन बिल्डिंगों को चलाने के लिए। कहाँ से प्लेटफॉर्म है, अभी भी प्लेटफॉर्म नंबर 2 और मेन कोच की हद तक की सारी डेवलपमेंट हो रही है, बाकी लोग पैसे इतने हैं, अभी 13 नंबर प्लेट पे पैसे नहीं है, मुझे पता है पैसेंजर कहाँ है और लगाने कहाँ है। आप मुझसे सवाल कर सकते हैं, जवाब सुनने का भी हौसला रखें। आई नो, अभी मैंने आज ऑर्डर किया है कि एक और वेटिंग रूम कमरों को तोड़ के बनाया जाए, फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन। ये छोटी छोटी बातें हैं, आपके मेयार से बुलंद हैं, आपने तो तनकीदी सवाल करना होता है ना। आपको इन्फॉर्मेशन अर्ज कर रहा हूँ, 8 है, 13 प्लेटफॉर्म है, अभी जो ज़रूरी है वही ठीक कर रहा हूँ। आज नैब के का घर जो गुरबत में था वो अपनी तहरीर में ले लिया डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट ने, क्या करेंगे आप? अच्छा शेख साहब, इसके साथ ये भी ऐड करना है, आपने दावा किया था कि मेरी अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस तक सागर पाकिस्तान की आ जाएगी, लेकिन वो भी अभी तक नहीं आ रही। अभी मेरी जारी है प्रेस कॉन्फ्रेंस, अभी ख़त्म नहीं हुई। लेकिन देखें, मैं एक डिफरेंट सोच का आदमी हूँ। इमरान खान के बकौल वो मुझे कहता है कि तू, अब मैं क्या अर्ज़ करूँ, वो कहता है ये क्रिमिनल हैं, ये चोर हैं, ये डाकू हैं, इनके साथ कोई सिलसिला नहीं होना चाहिए। ये जो गए हैं अब फजलुर रहमान के पास, उनकी भी खिंचाई हुई है कि क्यों गए, उससे पूछे बगैर। आप देखें, हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा इमरान खान की सोच बड़ी है, वो एक बड़ा लीडर है, उसने अपने आप को एमर्जिंग लीडर साबित किया है। हम वो लोग हैं, इमरान खान को इस PTI में से निकाल दिया जाए तो PTI 0 है। नीचे जो काम है वो लोग कर रहे हैं, उनको पूछ के करना चाहिए। मैं तो इतनी सी बात, रेलवे में भी फैसला करना हो जो मेरे इख्तियार से ज़्यादा हो, मैंने कल कहा उनको कि सोमवार को ML1 की मीटिंग रखें। जी ML1 इज़ द ओनली सॉल्यूशन, ML1 इज़ द ओनली सॉल्यूशन। वहाँ यहाँ आके किसी वली को भी बिठा देंगे, वरना ये स्ट्रक्चर जो है यहाँ हादसे होंगे। साहब, आपने सक्कर डिवीज़न में 3 अफसरों को तैनात कर दिया, स्टाफ भर्ती नहीं कर रहे, आप बेहतर समझते हैं कि रेलवे सक्कर डिवीज़न? ओके, लिसन टू मी, तेज़ करें ना, इतना टाइम नहीं। देखें, प्राइम मिनिस्टर का ये फैसला है। मैं चाहता था कि हम अपने स्टाफ को खुद भर्ती करें, लेकिन मैं कल नैब की नज़र नहीं होना चाहता। कैबिनेट का यूनानिमस डिसीजन है, गो मेरा एतराज़ था उस पर भी, यूनानिमस डिसीजन है कि 1 to 5 बैलेट किया जाए। ठीक हो गया, हमारी जान छुट गई थी।
हमारा अजाब में था। हम 10,000 नौकरियां अब दे रहे हैं जी, 10,000 स्टैंड बाई हैं, और इसमें जो टेस्ट रेलवे वालों ने लेने थे ले लिए। उसके बाद ये जितने 10 एक बड़ी माजरत के साथ 10 लाख लोगों ने एप्लीकेशन दी है जी, और 10 लाख एप्लीकेशनों में से 1 लाख के इम्तहान लिए गए हैं। उसमें से जो पास हो जाएंगे, इस 1 लाख में जो पास हुए हैं उसमें 5 जो टॉप जिन्होंने किया है उनकी कुरानंदाजी हो जाएगी इसी महीने के अंदर। अभी जो है वो मतलब इन्होंने अपोजिशन ने ये कहा। वज़ीर रेलवे शेख रशीद इस वक्त लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनकी जानिब से कहा गया कि वज़ीर आज़म का दौरा कामयाब रहा है और ये इमरान खान की किस्मत अच्छी है कि बरतानिया में भी उनका दोस्त आ गया है। उसके साथ साथ उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया अपोजिशन को, कहा कि 25 तारीख को जलसी की गई है। इतने नाकाम जलसे बर्रे सगीर की 8-10 पार्टियों में से किसी के नहीं हुए। इन जलसियों से इमरान खान नहीं जाता, हमें मईशत और महंगाई का चैलेंज है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि 24 तारीख को मुझे वजारत मिली, 1 साल मुकम्मल होगा, मैं एहतसाब के लिए खुद को आवाम के सामने पेश कर दूंगा। ये कह रहे हैं ऑफ कोर्स जो फौज की सपोर्ट इस वक्त जनरल कमर जावेद बाजवा और अजीम पाकिस्तान फौज की सपोर्ट इमरान खान को हासिल है, इसका इससे पहले तस्वर नहीं था, क्योंकि इमरान खान इज़ ए ऑनेस्ट मैन और दुनिया के हर मुल्क में जो चोर सियासतदान होता है उसका रिकॉर्ड मौजूद होता है कि इसके पैसे किस बैंक अकाउंट में। आप बेनज़ीर की किताब पढ़ लें जो नैन्सी उसने लिखी, जिसमें उसके अकाउंट का जिक्र किया कि अपने बेटे से जो फ़ोन कॉल कर रहा था। आप आसिफ जरदारी के अकाउंट्स देख लें, ये सारे वो हैं जो ब्लैक अकाउंट होल्डर है, मनी लॉन्डर हैं, और उसके बारे में इमरान खान का बड़ा वाज़ेह ऐलान है कि ये चोर हैं, डाकू हैं, क्रिमिनल हैं, इनसे कोई रियायत नहीं बरती जा सकती। मेरा सवाल नहीं आया शेख साहब, इमरान खान ने अमेरिका में कहा कि ये जो चोर शॉर्ट सवाल ना, ट्रिपल एस में लीडर हुआ, शॉर्ट स्वीट स्मार्ट। नवाज शरीफ एक सेकंड, इमरान खान साहब ने अमेरिका में कहा कि जो चोर डाकू कैदी हैं उनका एसी और टीवी। शॉर्ट सवाल करना यार, तुम लंबा रजिया भट्ट का नावल ना पढ़। खत लिख दिया गया, एसी उतार दे। मेरी गुजारिश सुने, ये बहुत छोटी बातें हैं मेरी जान, कि एसी उतर रहा है, घर से खाना नहीं आ रहा और उससे टीवी। यार ये क्या बातें कर रहे हैं? मुल्क की इकानमी को इन चोरों डाकुओं ने तबाह कर दिया है। मुझे खौफ है और महीने 1.5-2 महीने में अगर हम महंगाई को कंट्रोल ना कर सके तो हमें आवाम के सामने जवाब देना है जनाब। लोगों ने ये तो नहीं देखना साल बाद हमें उन्होंने दे दिया कि अगला साल उन्होंने हमें जवाब से माफ। मैं अब इस पे क्या तबसरा कर सकता हूँ? यार मैं जवाब दूंगा संजरानी के नून लीग के मेंबरों से। यार मुझे इतना तो ना गिराओ ना, इट्स लो देन माई। मैंने तो पहले आपको कहा कि पोरस की हथनी है, 2 हफ्ते पहले का है। आज जितनी नवाज शरीफ लीग की तबाही हुई है उसकी एक ही जिम्मेदार है, उसका नाम है मरियम साहबा। मरियम नवाज शरीफ इज द रिस्पॉन्सिबल ऑफ ऑल दिस थिंग गोइंग टू बी हैपन। वो कहते हैं डॉन लीग से लेके इस स्ट्रीट तक, अगर आप मुझे कहें तो मैं आपको आधा घंटा बता दूंगा इसकी बेवकूफ़ियों का। इसीलिए लोग कहते हैं ना कि अक्लमंद दुश्मन जो क्या कहते हैं उससे। सारे कैमरा मैन यूनानी मसली बोले। लास्ट 3 क्वेश्चन। जी बेटी लास्ट 3 क्वेश्चन। यस देखें, मैं आपको इतनी बड़ी खबर दे के गया हूं, मैं बेवकूफ़ हूं कि आपको सीधा सीधा नाम दूं। जो जितना बड़ा चीखा है उसके चीखने का वक्त आ गया। और अभी तो आप देखें एक छत के नीचे ऊपर नीचे रह रहे हैं आसिफ जरदारी और खाकान अब्बासी। तेरे सामने बह के रोना ते दुख तेनों नहीं दसना।
वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। जानिब से कहा गया कि मुल्क की इकॉनमी को बेहतर करना है, अगर महंगाई को कंट्रोल ना कर सके तो जवाबदेह हमने ही होना है। आज जितनी नून लीग की तबाही हुई है उसकी जिम्मेदार मरियम नवाज़ ही है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि रेलवे के लिए हमारी बेहतरी का फैसला ML1 है, गोल्फ खेलने वालों की गाड़ियाँ ठीक कर रही हैं।